अच्छा अच्छा, मैं अच्छा वाला सो रहा होता हूँ और ये ट्रक आकर और मार के मुझे जगा देता है। तब ये ट्रक वाले भैया मेरे से कहते हैं आपके यहाँ के कुछ अच्छे लड़कों ने मेरे ट्रक का टायर फाड़ दिया। फिर मैं टायर को देखने पहुंच जाता हूँ। लेकिन आपका पापा का फेवरेट गाड़ी के साथ ज्यादा स्मार्ट लगते। वो गाड़ी मिले क्या? नहीं मिले ना। फिर मैं ट्रक को देखकर अपने पेड़ों में पानी देने के लिए आ जाता हूँ। पानी देकर फ्री हुआ होता हूँ तब तक ये बुलाने के लिए आ जाता है। क्या कह रहा खेलेंगे? हाँ कल खेले था ये बॉली वाला चलो तो वही पी लूंगा। चलो अरे मुझे बुलाता तो है लेकिन मैं उसके साथ जाता नहीं हूँ और आया था सीधा बेर खाने के लिए।